हेलो गाइस। तो आज हमारे पास आया है डिजिटेक का एक ब्लूटूथ स्पीकर जिसका चार्जिंग जैक टूटा हुआ है। तो आइए चलिए इसको करते हैं रिपेयर और खोलते हैं इसे। तो सबसे पहले अपने खोलने सारे पेंच इसके। पेंच को प्लेट निकालेंगे बाहर। इसे प्लेट आ चुकी है बाहर। हम इसका चार्जिंग जैक उतार देते हैं पुराने वाला। तो इसको देखो, ये प्रिंट नहीं है इसमें, तो हम इसको ग्राउंड करेंगे यहाँ से यहाँ। एक प्रिंट है तो इस पर आपका चार्जिंग चल जाएगी। लगाएंगे हम ये वाला चार्जिंग जैक। और यहाँ से जंपर लगाएंगे यहाँ पे। यहाँ देख सकते हैं आप, चार्जिंग चल चुकी है इसमें। ठीक है, चार्जिंग लाइट आ चुकी है। तो इसमें क्या किया मैंने, यहाँ से यहाँ जंपर लगाया है जो प्रिंट नहीं था, और उसके बाद चार्जिंग चल चुकी है। तो देखिए, इसमें चार्जिंग चल चुकी है। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, और ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।